गाड़ी में जो है ना ये मसला आ रहा है, आरपीएम जो है ना इसका 3000 पर है, 3000 आरपीएम पर। और ये देखो गाड़ी को जो है कोई रेस शेस नहीं दी हुई। इस गाड़ी में जो है ये एक फॉल्ट आ रहा है और दूसरा जो है ना वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, रेस शेस नहीं दी हुई। ये देखिए आरपीएम डाउन हो चुके हैं, ये 1800 पर 1500 पर आ चुके हैं। ये देखिए अब जो है ना फिर 3000 पर चला गया। अब इसको करता हूँ मैं बंद, ये मैंने बंद कर दिया। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। जय फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेशुमार खुशियाँ अता फरमाए। ये हमारे पास गाड़ी है टोयोटा करोला 9, 10, 11, 12, 13, 14 मॉडल जो है ना एक ही शेप में है। ये है भी GLI है ना उषा जी? जी हाँ। इस गाड़ी में मसला ये आ रहा है, गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही है। तो ये इसके मीटर में जो है ना सारी लाइट्स वगैरह आ रही हैं और चेक इंजन लाइट भी आ रही है। अब गाड़ी को लगाते हैं सेल्फ और इसकी कंडीशन जो है ना वो चेक करते हैं कि गाड़ी स्टार्ट भी होती है कि नहीं होती। गाड़ी जो है ना इसी तरह का मसला कर रही है, ऐसा लगता है जैसे स्टार्ट हो गया, चाबी जैसे ही टर्न ऑफ करते हैं तो गाड़ी जो है ना फ़ौरन बंद हो जाती है। सबसे पहले इसको लगाएंगे स्कैनर और स्कैनर में चेक करेंगे कोई DTC आ रहा है जिसकी वजह से गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही है। इसका अभी DTC रीड करते हैं, देखते हैं कि क्या इसमें कोड बन रहा है, कोई हिस्ट्री में है, करंट में है, पेंडिंग में है, क्या कोड है, जो भी है फिर आपके साथ शेयर करता हूँ मैं। तो गाड़ी जिस तरह से मसला कर रही है ना, फ़िलहाल जो है ना अभी क्रैकिंग करने से कोई पता नहीं चला। नो DTC दे रहा है, इधर वो कह रहा है कि कोई कोड नहीं है। बाकी अब लाइव डाटा के ज़रिए जो है ना इसको फॉल्ट ट्रेस करने की कोशिश करते हैं कि लाइव डाटा जो है ना वो हमारी हेल्प करता है फॉल्ट ट्रेस करने में, या फिर प्रैक्टिकली जो है ना अपने एक्सपीरियंस से ही चेक करना पड़ेगा। ये जो है ना कंप्लीट जो इसका लाइव डाटा है ना वो मैंने इसका लगा दिया है। अब इसके ज़रिए जो है ना सेल्फ लगाएंगे और लाइव डाटा में इसका जो है ना फॉल्ट ट्रेस करने की कोशिश करेंगे। ये सेकंड लास्ट जो है ना ये इंजेक्टर्स हैं और उसके बाद ये फ्यूल पंप की स्पीड है, ये बताएगा कि फ्यूल पंप ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा। उसके बाद स्टार्टर सिग्नल हो गया, उसके बाद जो है ना ये क्रैंक सेंसर हो गया कि कोयलों में जो है करंट जा रहा है कि नहीं जा रहा। अभी मैं सेल्फ लगाता हूँ और आप जो है ना इधर चेक कीजिएगा। फ्यूल पंप भी ऑन हो रहा है इसका और इसकी जो है ना कोयलों में भी करंट आ रहा है और इंजेक्टर में जो है ना वो पल्स भी आ रहा है। फ्यूल पंप ऑन तो हो रहा है लेकिन फ्यूल पंप का प्रेशर भी चेक करेंगे। प्रेशर इतना एक है कि जो है वो इंजेक्टर में प्रेशर भेज सके और गाड़ी जो है ना स्टार्ट हो सके। बाज़ दफ़ा जो है ना आप इसका कनेक्टर हटाओगे और गाड़ी को सेल्फ लगाओगे, देखोगे कि गाड़ी स्टार्ट होती है या नहीं होती। तो इसकी कंडीशन भी जो है ना मुझे कुछ ख़ास नज़र नहीं आ रही। ये मैं आपको दिखाता हूँ अभी, ये देखें इसके अंदर जो है ना डस्ट वगैरह। हाँ यार लगाओ सेल्फ, बस बस बस। अब इसकी जो है कोयल उतारते हैं और कोयल जो है ना वो चेक करते हैं करंट लगा रही है कि नहीं लगा रही। मार सलाम, लगाओ सेल्फ, सलाम मार। बस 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 बस। कोयल जो है ना इसकी करंट लगा रही है। अब इंजेक्टरों में पल्स चेक करेंगे, इंजेक्टरों में पल्स आ रहा है कि नहीं आ रहा। ये अभी टेस्ट लाइट के ऊपर करें, इधर करें कैमरा। ये मैंने इसको ग्राउंड किया है, इसमें जो है ना इग्निशन करंट आ रहा है। बाकी ये जो साथ वाली इसकी वायर है ना ये पल्स की वायर है और जब भी आप चेक करें ना ये दोनों वायरें आपस में ना टच हो जाएं, ये कोशिश किया करें। अभी ये सेल्फ लगाएगा और इधर से जो है ना हम इसके पल्स चेक करेंगे। हाँ यार लगाओ सेल्फ, लगाओ, बस बस। अब एक और चीज़ जो है ना वो पहले हम स्कैनर से चेक करते हैं और बाद में जो है ना मैं आपको इधर से चेक करवाता हूँ। अगर इसका 1-2 सेंसर हैं, अगर वो शॉर्ट होंगे फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। पहले लाइव डाटा में चेक कर लेते हैं, अगर लाइव डाटा में ठीक है फिर इधर से भी ठीक होंगे, फिर इसके फ्यूल का प्रेशर चेक करते हैं। इसका जो कूलेंट सेंसर है ना, अगर उसकी वायर शायद टूट जाती ना, कोड तो दे देता वो स्कैनर में। ये देखें, ये इसी की वजह से जो है गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। ये देख सकते हो आप, इसकी रीडिंग जो है ना ये मैंने इसमें आ रही है। सॉरी, सिलेक्टेड आइटम में करता हूँ। तो ये अभी मैं आपको दिखा दूँ, लाइन 3, लाइन 2, लाइन 1। अभी मैं इधर करता हूँ, ये जो है ना 40 डिग्री में बता रहा है। हाँ यार लगाऊँ सलाम मैं,
अब लगा रहे हैं इसको सलफ। गाड़ी स्टार्ट होने का जो है ना मूड पकड़ दिया, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। इसको जैसे ही ओके करेंगे तो इंशाल्लाह गाड़ी जो है ना अभी फ़ौरन स्टार्ट हो जाएगी, वो मैं आपको दिखाता हूँ। इस सेंसर की लोकेशन जो है ना इधर है। अगर आपको आपके भाई की वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो ब्रदर, इसका जो फॉल्ट है ना वो मैं आपके साथ शेयर करने लग जाता हूँ। ये जब फॉल्ट आता है ना गाड़ी में तो बंदा जो है ना बहुत खपता है। जब नया नया सीख रहा होता है ना तो जो है ना ये एक्सपीरियंस से फिर ढूंढना पड़ता है। जैसे मैंने अभी आपको स्कैनर में दिखाया है, इसी की वजह से गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही है। तकरीबन इसी के रिलेटेड जो है ना मैंने 1-2 वीडियो पहले भी अपलोड कर चुका हूँ। तो मैं उस सेंसर की आपको लोकेशन दिखाता हूँ और उसके बाद जो है ना ये खोलें यार इसका एयर क्लीनर बॉक्स कवर। ये इसका बॉक्स जो है ना पूरा हटा दिया ये बस। अब जो है ना वो सेंसर आपको इजीली नज़र आएगा। मैं इसकी टॉर्च लाइट जो है ना ऑन कर देता हूँ। भाई इसी साइड से, एयर क्लीनर वाली साइड से जो है ना इसका एक सेंसर है। ये देखिए सेंसर, ये सामने आपको नज़र जो है ना अभी थोड़ी सी एक वायर जो है ना ये आ रही है। ये बराबर इसका सेंसर है ये। और ये पता नहीं आगे जो है ना इस सेंसर का कनेक्टर मैं हटाता हूँ और ये सेंसर के मैंने कनेक्टर हटा लिया है। सेंसर जो है ना ये रेजिस्टेंस सही नहीं दे रहा है। ये इतनी एक रेजिस्टेंस दे रहा है, कंप्यूटर को जो है ना ये हैक कर रहा है। उसके सिग्नल जो है ना सही नहीं दे रहा। जब हम गाड़ी को सेल्फ लगाते हैं ना, पहला, तीसरा, दूसरा और चौथा जो सिलेंडर है ना उसने इंजेक्टरों भी पल देना होता है। इसी हमने जो है ना इनकी टार का मसला होता है, तो उस तरीके से नहीं दे रहा। ये जो है ना अब जो है इस तरह से ये सिग्नल दे रहा है कि फ्यूल जो है ना या ज़्यादा है या हवा जो है ज़्यादा जा रही है, जिसकी वजह से गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही है। तो ये सेंसर इसका रिप्लेस होगा, गाड़ी जो है बिल्कुल ओके हो जाएगी और इसके बिना जो है ना गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। लेकिन एक तरीका है वो अभी करते हैं, उसके जो है ना फिर गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। एक ट्रिक है, इस कनेक्टर के अंदर टेस्ट लाइट लगा रहे हैं। टेस्ट लाइट से जैसे सिग्नल मिलेगा ना गाड़ी जो है स्टार्ट होगी। हाँ यार लगाओ सेल्फ। ये गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। ये अब टेस्ट लाइट जैसे ही हटाएगा ना गाड़ी जो है दोबारा बंद हो जाएगी। ये इसी सेंसर का फॉल्ट है जिसकी वजह से गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही थी। बस हटा दो यार, अब गाड़ी स्टार्ट रहेगी। एक तो गाड़ी का आरपीएम जो है ना वो भी बहुत ज़्यादा हाई है। और अब जब हम ये गाड़ी बंद करेंगे ना उसके बाद भी ये जो गाड़ी है स्टार्ट होगी, लेकिन जब ये गाड़ी बहुत ज़्यादा देर ठहर जाएगी उसके बाद जो है ना स्टार्ट नहीं होगी। ये जो सेंसर है ना इसके ऊपर मैजिक लगी हुई थी वो मैंने हटा दी है। मेरे ख्याल में ये सेंसर जो है ना टूटा होगा, तो उसके बाद जो है ना उन्होंने इसके ऊपर मैजिक लगा दी है। ये ECM को रेजिस्टेंस बना कर देता है, सिग्नल देता है कि टेम्परेचर जो है ना अभी हाई है या जो भी है। ये देखें, ये एक सिस्टम जो है ना मेरे हाथ में आ चुका है। ये करोला की ज़्यादातर गाड़ियों में जो है यही फॉल्ट आता है। ये बाकी हिस्सा जो है आप आगे देख सकते हो लगा हुआ, ये सामने लगा हुआ है बाकी हिस्सा। ये ब्रदर इसका सेंसर रिमूव कर रहा हूँ मैं। ये निकल आया है। ये इसी की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। ये इसका बाकी हिस्सा है। अब न्यू लगाएंगे तो इंशाल्लाह जो है गाड़ी फ़ौरन स्टार्ट होगी। ये सेंसर है एक और हमारे पास, ये वाला सेंसर लगा रहे हैं और इंशाल्लाह गाड़ी जो है ना बिल्कुल ओके हो जाएगी। ये इंस्टॉल कर रहा हूँ मैं। ये लगेगा इधर, ये सामने आपको जो है नज़र आ रही होगी। इसका फिर जो है पानी भी पूरा करेंगे। सेंसर भी लगा दिया और सेंसर का कनेक्टर भी लगा दिया है बिल्कुल ओके फ्रेश करके। अभी इसको सलफ लगाते हैं। ये सब कुछ फिटिंग करो यार जल्दी जल्दी। ये सब कुछ मैंने फिटिंग कर दी है और ये जो है मैं आपको इंजन कूलेंट टेम्परेचर सेंसर की रीडिंग दिखाता हूँ। आप ये समझ लें जब भी आपके कूलेंट टेम्परेचर सेंसर मैनेस में आएगा ना, मैनेस में आपको रीडिंग देगा। अब जो है ना ये 43 में है, प्लस में है। ये जब आपको मैनेस में वैल्यू देगा तो आप समझ लें कि आपकी गाड़ी की जो है ना या तो कूलेंट सेंसर की वायरें टूटी हुई हैं या कूलेंट सेंसर का कोई मसला है। अब जो है ना ये देखिए मिनिमम जो है ना वो -40 पे जा रहा था पहले। ये इधर से चेक करें। अब जो है ना वो मैक्सिमम जो है ना 140
114 पर गया है। इसको जो है ना हमने हल्का से जो है ना नीचे से जो है ना टेम्परेचर किया था। अब जो है ना हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। कोई स्कैनर मैकेनर जो है ना इसका कोड रीड कर लेते हैं, क्योंकि एक दो सेंसर में ग्रिप उतारे थे। ये कोड मैं अभी क्लियर कर देता हूँ। मास एयर फ्लो सेंसर का भी होगा कोड। ये देखिए मास एयर फ्लो सेंसर का, इसका कनेक्टर हमने उतारा था। ये खैर हो, कोड क्लियर नहीं हो रहे। मास एयर फ्लो सेंसर का जो है ना कोड क्लियर नहीं हो रहा। दोबारा जो है इसे सेल्फ लगाते हैं और फिर चेक करते हैं। ये मैं लगा रहा हूँ इसको सेल्फ। गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन अब मिसिंग शोर कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। अब कोड क्लियर करते हैं, शायद कि हो जाए कोड ना क्लियर। कोड क्लियर नहीं हुआ। जैसे मैंने कोड क्लियर किया तो गाड़ी बंद हो गई। ये अब गाड़ी जो है उसने मिसिंग स्टार्ट कर दी है मास एयर फ्लो सेंसर की वजह से। चल नहीं। अच्छा फ्रेंड, जो गाड़ी पहले स्टार्ट नहीं हो रही थी वो तो हो चुकी है। अगर आपको आपके भाई की वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको बआसानी मिल सके। अभी हमें इजाज़त दीजिएगा, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह। इसका सेंसर है जिसकी वजह से गाड़ी मिसिंग आ रही है। इसके अंदर पिन जो है ना वो सही नहीं है। ये पिन गली हुई है इसके अंदर। इसको एहतियात से क्लीन करेंगे और लगा देंगे तो इंशाल्लाह गाड़ी जो है अब हाफ स्लैप पर स्टार्ट हो चुकी है। जो मिसिंग है वो भी ख़त्म हो जाएगी। कनेक्टर वगैरह इसका लगा दिया अच्छा करके। अब स्कैनर से कोड इरेज करते हैं, देखते हैं कोड इरेज होते हैं कि नहीं। ये स्विच ऑन ही है इसका, ये अब हो जाएंगे। अभी जो है ना ये पेंडिंग में आ रहा है और सारे कोड हो गए हैं क्लियर। अब गाड़ी जो है ना हाफ स्लैप पर स्टार्ट होगी। आए हाय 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 हाय।